सेकंड मोटो ब्लॉग। तो आज मैं जा रही हूँ अपने यंगर सिस्टर लिखित चमू के साथ। क्या दो क्या दो लिखित चमू के साथ पेट्रोल तो हो जाएगा लगते, तो आते समय भरा लेगा, इतना तो नहीं जाएगा वहाँ आसान वहाँ तक। अभी दुकान से थोड़ा सामान ले लेगा। निकल अभी तो मेरे पकड़ दो फोन। सो हम लोग ऑलमोस्ट ने पहुंच ही गए हैं। तो ये पूरा है फार्म, शीप फार्म। यहाँ से आती है ना बंद कर दिया। इतनी खराब। चलो क्या दो जी पसा नीचे में देख रहा था, कोई था क्या है वो टैक्सी दिले शिप लोग चला गया। ऐसा करने से मैं वापस होप नहीं करता हूँ। शिप लोग ही चलो। हेलो एवरीवन, टाशी दिलाइक एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो यस, मैं आज यहाँ पे आई हूँ सांगथी में शिप फार्म पे। तो यहाँ पे मेरा एक भाई भी है तो जी पास अनफॉर्चुनेटली, तो वो मुझे आज यहाँ पे शिप के बीच में अच्छे से घुमाएगा। सो ओके, आप लोग बने रहेगा इस ब्लॉग पे। बहुत खराब गुण मारते हैं लेकिन अंदर में। हाँ कुछ नहीं। ये है मेरा भाई दोरजी पासा, बहुत दिन के बाद मिल रहा हम दोनों भी। दोरजी पासा हेलो कुछ बोला या मैं क्या बोलेगा? सुंदर लग रहा है।
तो हम दोनों बहुत समय के बाद मिल रहे हैं एंड पर्सनली हम इसको कभी भी इधर ऐसे मिलने आए नहीं, तो इस बार इसी शिप फार्म को देखने का बहाना मेरा भाई को भी हम मिल लिया आज। बहुत अच्छा लगा मेरा भाई को मिल के। तभी हम लोग अभी ये लोग को बाहर भेजेगा ना थोड़ी देर में। हाँ, तो इसलिए अभी हम लोग थोड़ा अंदर जाके देखते हैं अंदर में वो लोग कैसे बैठ रहा होगा। वाह खुशबू एकदम मजा है। हाय बोलो, हाय हाय। मैं बोलो, मैं देखो ये लोग टट्टी पूरा पोटी पोटी। मैं ये लोग तरफ से हाय है ये मैं। वाह इसका सिंग देखो। आया वाह बिर हाय। किससे देखते ना ये लोग। हाँ तो बिरा वाह उधर ओके। इसका तो इतना ज़्यादा बाल, इसका अभी तक नहीं निकला है बाल। काय अन्यू देखो ये लोग नया बच्चे है बोले। तो फिर ओ ये लोग ऐसे बीच बीच से शिफ्ट हो सकते थे ना, इधर उधर जा सकते ना ये लोग। ये लोग जो किसी से काट दिया ना। ओ हाँ तो ना ओ नहीं काटे से बिना जमा दे बनवा हम लोग अंदर घुस सकते क्या? नहीं मरेगा। ठीक फेंक पोमो दासीगा फिट फेंक पोमो। ओ अंदर तो इसमें कोई बीमार है बोलते तो उसको निकालने के लिए भैया लोग चाहे ढूंढ रहे हो बीमारी वालों को ना। ये लोग फुटस्टेप्स सुनिए। Ayah इसका तो सिंग पिक्चर भी तो लंबा है इसका। लंबा नहीं मोटा है। ये सिंग बारा बारा क्या बुड्ढा है क्या? सिंग बारा लोग देख इसकी शक्ल। ये जो कश्मीरी शिप नहीं है क्या? ओ ये अलग है ना। कश्मीरी गोट ये अलग है। ओ ये गोट है। अकेले एक सिंह है। गोट उठा तो मर गया। क्या इसका भी बाल हो करेगा क्या? झगड़ा नहीं होती इसका तो वो डांस नहीं करते क्या नाचने को डांस। इसमें वो जाम नहीं बनाते। इसका वो क्या बनाते हैं? इसके चमड़ा से स्किन से मास्क पहनते ना। बात ला इसे बनाते हैं। छांपा का एक लंबा वाला तो नहीं वाला। ओ वो छोटा वाला बच्चा कितना मिल जाएगा है ना?
छोड़ दो आजाद हो गया अभी है ना गोट है ना शीप है वो भी डिफरेंस पता नहीं चलता तुम भी जा रही हो शिव भाई खेता के ताले है इसके इतना गंदे तो अभी हमें जो नया बच्चा दिया है बच्चा और आमा लोग को यहीं पे रखा है बाकी लोग पूरा उस तरफ चला गया यहाँ पे मेरा भाई वहाँ पे चलो भैया हाय तो ऐसे हम यहाँ पे आज वीडियो बनाना आए ना तो आप थोड़ा सा कुछ बोलिए ना मेरा वीडियो के लिए अभी हमें काम करते हैं मिस्त्री है कल पेमेंट हुआ आज छुट्टी किया है इसलिए आज घर में भी पैसा वैसा भेजते हैं इतना अच्छा ना तो घर में दीदी बच्चा है हाँ मेरा बच्चा छोटा है ओह शादीशुदा है कितना एक बच्चा है एक बच्चा है तो अभी आपको यहाँ में अच्छा लगता है ना तेजपुर में अच्छा लगता है तो हम तो यहाँ 7 साल हो गया ओह हाँ तो अभी आप थोड़ा सा गुनगुना रहा था गाना तो हम लगता है कि आप गाना गाता होगा तो कुछ थोड़ा सा हमको बूढ़ा आदमी इसे गाना गाता है कहाँ बुढ़ा आप इतना जवान है आओ अंकल मेरे पिताजी आपको पिताजी मैंने मेरा ससुर नहीं, मतलब मेरा पिताजी छोटा भाई चाचा हाँ नमस्ते चाचा नमस्ते हाँ बैठिए वो जूस पिए भैया रुको हम डाल दे वो जूस पियो अंकल हाँ वो नहीं पिए ना नूनू का पियो वो ओके तो चलिए अंकल आप गाना गा दीजिए एक गाना सुनते से कोई भी पुराना गाना भैया आपका ये थोड़ा सा बंद कर दो ना आपका ये गाना वीडियो करो मेरी की धोखा हूँ ठंडी पवन का आ जाए पंछी हूँ नीले गगन का हंसना है मेरा महान हसीनों फेंको न मुझ पे जाल वाह गुड बाय नमस्ते सलाम सत श्री अकाल गुड बाय नमस्ते सलाम सत श्री अकाल वाह ताली मारो ना वाह इतना अच्छा ताली मारो हाँ पूरा एकदम एक का साथ अंकल वाह इतना बढ़िया होगा चलिए और तेरी मेरी होठों से मीठी मीठी मेरी मिठुबा आगे आगे चले हम पीछे चले मेरी मिठुबा शबनम में आई आंखों के कजरा तू मेरी दिल में तो होने लगे वाह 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 ताली मारो बहन वो बहुत बिजी हो चलो वाह वाह बोला वाह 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 बोलो ब्यूटीफुल इतना अच्छा अंकल और है क्या आपके पास गाना खूबसूरत गाना थोड़ा कोशिश करके थोड़ा ठंडा पी लेगा हाँ पी लो थैंक यू वेरी मच थैंक यू वेरी मच आपको जो आपने हम एक्चुअली वीडियो बनाना आया है यहाँ पे ना तो आपने मेरे वीडियो में इतना अच्छा गाना गा दिया थैंक यू
हम लोग रामा कैंप से आए, रामा कैंप पूछा आप लोग? हाँ हाँ आप लोग का उधर में वॉल कौन उठाया? हम उठाया। साइड वाल हम किया। का साइड वाल? रमा कैंप का वो क्या बोलते हैं, एक दर्जी टाइप बैठा है, दर्जी भट्टी बोलते हैं। हाँ, उसका पीछे तो नदी का इस बगल में। हम नाम बताते क्या नाम? अभी हम बताने से आपको पता नहीं चलेगा। चलो हो जाएगा, अभी आप याद आने से हमको बता दो, अभी जूस पी लो आप। जिंदगी में तू हवा थोड़ा सा धुआं उठा और आग जल गए तेरे मेरे बीच में, और आग जल गए तेरे मेरे बीच में, और या सुर मतलब बूढ़ा हो गया ना, सुर अच्छा नहीं वो आपको सुर ताल का नॉलेज भी है ना, बहुत अच्छा, वाह बहुत अच्छा गाते हो। छोकरा तो आते ना नहीं आते, उसका खबर ले यार। अंकल बाय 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 बाय, बाय बाय, अच्छे से बैठो आप दोनों, मिलेगा बाद में, थैंक यू। फोन करेगा, हम नंबर तो ले लिया। बाय बाय ओए मैडम मने बाय बाय करना, बाय बाय। फोन तभी पता नहीं हम दोनों कब मिलेगा होगा, नहीं मिलते ना हम दोनों बहुत। ठीक है अच्छे से बैठो, हाँ मिलेगा हम जल्दी, बाय बाय करो, बोलो ना। सो ओके नाउ वी आर मूविंग बैक। देखिए बहन पीछे में, तो यस अभी हम लोग वापस जा रहे हैं। तो इतना ही था शिव फार्म का दिखाने के लिए ना, तो आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा। सो आई विल एंड माय व्लॉग हियर। सो ओके बाय बाय एवरीबॉडी, सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो।